बड़ी आसान सी जमा तफरीक है। ये जो दिल के बहुत साफ होते हैं ना, ये दिमाग वालों से हार जाते हैं, और ये जो दिमाग वाले होते हैं ना, ये नसीब वालों से हार जाते हैं, और ये जो नसीब वाले होते हैं ना, इनको कोई नहीं हरा सकता। क्योंकि नसीब का चक्कर जहां जहां चलता है, मेहनत कोशिश काविश धरी की धरी रह जाती है। बात वफाओं की होती तो कभी ना हारते, बात नसीब की थी कुछ ना कर सके।